आज मैं अपने जिला औरंगाबाद बिहार में हमारा ये झुंझुनुआ पहाड़ है जिसको हम लोग बचपन में पढ़ते थे। जब हम 3rd 4th क्लास में थे तो पढ़ते थे। आज हम लोग इसी झुंझुनुआ पहाड़ पे है जो विश्व में फेमस है। इस पर अगर हम लोग पत्थर मारते हैं तो इससे आवाज आता है, लगता है कि इसमें कुछ गोल्ड है या तो कुछ सोना चांदी है इसके अंदर। तो आज हम लोग औरंगाबाद जिला में ये पहाड़ है। तो ईश्वर ने बोला है पहाड़ों सागरों पर जल में उसी का वही गरजता है घटा तालियों में। जिस तरह अग्नि का शोला संग में मौजूद है उसी तरह परमात्मा हर रंग में मौजूद है। पहाड़ों सागरों पर जलवे उसी का वही गरजता है घटा तालियों में। तो हर जगह मौजूद है फिर क्यों नजर आता नहीं, योग साधन के बिना कोई उसे पाता नहीं। तो पहले पहाड़ पे ही हमारे ऋषि मुनि लोग जाते थे, तपस्या करते थे। और यहाँ पर भी सुना जाता है कि शंकर भगवान जी का कुछ है ना यहाँ पे है? तो शंकर भगवान यहाँ पे आए हुए थे इसी पहाड़ पे। आज हम लोग इसी पहाड़ पे भी है। तो मैं इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम देना चाहूँगा। हमारे साथ युवा लोग बैठे हुए हैं और मैं सबके लिए कामना करता हूँ कि सबको सुख और शांति मिले।